हे व्हाट्सअप ग्रीन पॉली गेम्स है। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कि सबसे सस्ता में और बढ़िया स्पीकर लाइक गेमिंग के लिए और मतलब समझ लीजिए एक लुक के लिए कौन सा बढ़िया है। तो चलिए आज हम आपको दिखाते हैं ये एफ एन डी का इनक्रेडिबल साउंड। यस, तो ये है, ऐसा लुक है, एलईडी के साथ है, तो इसका लुक के साथ ये आपको मजा कर दिया है। और इसको खोलते हैं। सिंपल यहाँ पर मैग्नेट बॉक्स है, यहाँ पर इसको ऐसे करके खोल देंगे। ये है हमारा यूज़र मैनुअल, इसका कोई ज़रूरत नहीं है। ये हमारा हो गया वारंटी कार्ड, इसको भी साइड कर देते हैं। अब ये है मेन चीज़, आप बाई कीजिएगा तो ऐसा नहीं आएगा कि मैं पहले से ही इसको अनबॉक्सिंग करके रख चुका हूँ। तो चलिए इसको खोलते हैं। हैवी है ये तो। ये हो गया हमारा स्पीकर। तो वायर भी इसमें अच्छा खासा लंबा दिया हुआ है, जिसके लिए आपको प्रॉब्लम भी नहीं होगा। मैं पूरा वायर को खोल लेता हूँ। ये थोड़ा नज़दीक लुक से देख लीजिए और इसको आप हटा लीजिए तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। एकदम शाइन करता हुआ एकदम नया सा। हालांकि मैं इसको कुछ दिन से यूज़ कर रहा हूँ। और अब चलिए इसका साउंड को चेक करते हैं। तो साउंड को चेक करने के लिए जैसा कि आज हम एक ट्रिक आपको बता दें, जैसे कि इसमें बॉक्स पे लिखा हुआ है आपका कि ये सिर्फ काम करता है। यहाँ पर देखिए ये बताया, यहाँ पर ये सिर्फ काम करता है आपका पीसी, लैपटॉप और डेस्कटॉप पे, और यहाँ पर आईपैड और आईपॉड का दिया हुआ है। लेकिन इसको एंड्रॉयड पे कैसे यूज़ करते हैं, सिंपल है। उसके लिए हम लोग को क्या ज़रूरत पड़ेगा, यहाँ पर देखिए दो चीज़ आपका यहाँ पर है। एक है जैक दिया हुआ है आपका, और एक है आपका यूएसबी केबल पावर के लिए। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर कोई भी सिंपल सा पावर बैंक को यूज़ कर रहे हैं हम यहाँ पर। तो चलिए इसको प्लग करते हैं यहाँ पर। देखिए प्लग करते हुए ये लाइट यहाँ पर ऑन हो गया, देख रहे हैं। यही है इसका खूबसूरती, ब्यूटीफुल। अब क्या करना है, मैं एक मोबाइल ले रहा हूँ, मोबाइल को कनेक्ट करते हैं इससे। साउंड बढ़ाने का यहाँ पर है, इससे ये घट जाएगा, इससे ये बढ़ जाएगा। और बढ़ाते हैं इसका फुल साउंड। तो चलिए देखते हैं कि ये कैसा लगता है हमारे सिस्टम के ऊपर। और हम लोग साउंड देखेंगे कि साउंड इस पर कैसा आता है, अच्छा आता है कि बुरा आता है। और ये वाला लाइट ऑफ करके हम यूज़ कर रहे हैं कि लाइट ऑफ करके ये कैसा लगता है। ज़रा ये भी मैं लुक आप लोग को दिखा दूँ। लाइट ऑफ है, पूरा रूम डार्क है।
तो कैसा लगा आप लोगों को कमेंट कीजिए ज़रूर।